इधर इधर अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। इस वक्त रावलपिंडी और इस्लामाबाद में शदीद मॉनसून के बारिशें जारी हैं। गुज़श्ता 15 घंटे से मुसलसल बारिश जारी है। 110 मिलीलीटर से ज्यादा बारिश रिकॉर्ड हो चुकी है। कई इलाकों में नाला लई जो है, सुहान का जो नाला है या दरिया है, उसमें तुगयानी आ चुकी है। इसके अलावा वासा हाई अलर्ट है। पुलिस, रेस्क्यू और जो तमाम इदारे हैं हाई अलर्ट कर दिए हैं। आबादियां जो हैं नालों के करीब या बड़े दरियाओं के करीब, उनको खाली कर दिया गया है। इस वक्त इस्लामाबाद और रावलपिंडी में इमरजेंसी की सूरत हाल है। रोड्स खाली हैं, बाहर निकलना मुमकिन नहीं है। इस कदर शदीद बारिश है। गुज़श्ता 15 घंटों से मुसलसल ये बारिश जारी है और 20 मिनट का वक्फा भी नहीं हुआ इस बारिश में। और ये बारिश जिस स्पीड से जारी है, आज का पूरा दिन भी महकमा मौसमियात ने बारिश का बता रखा है, पेशन गोई की है। लेकिन इस वक्त आपको बताता चलूं, रावलपिंडी और इस्लामाबाद में नालों के करीब और मेन जो जहां पर पानी आने का खदशा है, वहां पर इमरजेंसी नाफिज की है। सिक्योरिटी इदारे हाई अलर्ट हैं। वासा के जो स्क्वाड है उसने भी राब्ता किया है और मुमकिना तौर पर अगर ये बारिश रुकती नहीं है, सैलाब की सूरत हाल आती है जो वाज़े दिख रहा है। इस वक्त भी बारिश बहुत शदीद जारी है। वासा के जो एमडी हैं उन्होंने कहा है कि अगर हालात मजीद बिगड़ते हैं, इस वक्त जो बिगड़ चुके हैं इससे ज्यादा, तो पाक फौज की मदद भी ली जाएगी। इस वक्त इस्लामाबाद और रावलपिंडी में शदीद बारिश है, तूफानी बारिश है, बाहर निकलना मुश्किल हो चुका है। और आपको बताता चलूं, मेन शाराएं खाली पड़ी हैं, सुनसान पड़ी हैं। बहुत से घरों में पानी दाखिल हो चुका है। अभी तक कोई बड़े नुकसान की रावलपिंडी और इस्लामाबाद में जानी नुकसान की इतला नहीं है, लेकिन नालों के करीब जो बाड़े वगैरह हैं, जो घर हैं, उनको खाली करवा दिया गया है। सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई है। रेस्क्यू का जो अमला है उसकी छुट्टी बंद कर दी गई है कि हाई अलर्ट रहे। वासा के जो एहलकार थे, इजाफी एहलकारों को भी तलब कर लिया है। इस्लामाबाद पुलिस, रावलपिंडी पुलिस भी वासा के साथ, रेस्क्यू 1122 के साथ हाई अलर्ट है। किसी नागानी आफत से निमटने के लिए और दुआ की रिक्वेस्ट है कि रहमत की बारिश हो, ऐसा नुकसान ना हो जिससे बहुत ज्यादा कुछ फेस करना पड़े। आपको मैं इस वक्त मनाजिर दिखा रहा हूं, ये इस्लामाबाद के मनाजिर हैं। इस कदर शदीद बारिश है कि बाहर निकलना मुमकिन नहीं है। मैं भी आपको दिखा रहा हूं, मेरे लिए भी यहां से बाहर निकलना मुमकिन नहीं है। इस कदर मुसलसल और शदीद बारिश जारी है गुज़श्ता 15 घंटों से और रुकने का नाम तक नहीं ले रही। ये आप देख सकते हैं मनाजिर, ये आप देख सकते हैं मनाजिर। शदीद बारिश है, 110 मिलीलीटर से ज्यादा बारिश रिकॉर्ड की जा चुकी है। सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई है और जो इसके अलावा वासा के एहलकार हैं, रेस्क्यू के एहलकार हैं, सिक्योरिटी एहलकार हैं, उनको हाई अलर्ट कर दिया गया है किसी भी नागानी आफत से निमटने के लिए। लेकिन ये बारिश इस कदर है, इस कदर बारिश है, लाइट्स भी रावलपिंडी और इस्लामाबाद में इस वक्त बंद हो चुकी है क्योंकि करंट लगने का खदशा हो सकता है। जिस इलाके में वहां पर राइट बंद कर दी है, राइट ऑफ नाउ में जहां पर मौजूद हो, बैरियर टाउन, यहां पर भी जो बिजली है उसको बंद कर दिया गया है। आप देख सकते हैं मनाजिर, बारिश इस कदर है कि जो ऊंचे ऊंचे दरख्त हैं वो भी डल पड़ गए हैं। बारिश शदीद है, इमरजेंसी की सूरत हाल है और बारिश मजीद तेज होती जा रही है। इस वक्त मैं आपसे जब बात कर रहा हूं, इस वक्त बारिश की जो स्पीड है वो मजीद तेज हो गई है। जब मैंने इंटरव्यू रिकॉर्ड किया उस वक्त बारिश की स्पीड जो थी वो बहुत कम थी। अब जो बारिश है आप देख सकते हैं नीचे, उसकी स्पीड मजीद तेज हो रही है, इजाफा हो रहा है। और आप देख सकते हैं रोड्स बिल्कुल खाली पड़ी हैं और सिक्योरिटी हाई अलर्ट है। वासा के जो एमडी हैं उन्होंने कहा कि अगर इससे ज्यादा खतरनाक सूरत हाल हो सकती है तो हमने पाक फौज की मदद भी लेनी है। आपको बताता चलो, इस वक्त रावलपिंडी और इस्लामाबाद में तूफानी तारीखी बारिश जारी है। बहुत ज्यादा बारिश है। नालों में तुगयानी आ चुकी है। नाला लई के करीब जो घर हैं, आबादियां हैं,
कच्ची आबादियां हैं उनको खाली करवा दिया गया है और बारिश की स्पीड में मसलसल इजाफा हो रहा है। ये बराह रास्त मनाजिर हैं रावलपिंडी और इस्लामाबाद के। शदीद बारिश, तूफानी बारिश, सैलाबी मंजर। और इसके अलावा आपको बताता चलूं, अब तक की इतलात ये हैं कि जो करीब तरीन इलाके हैं जहां पर नाला लई जो है वो बुलंदी पर है, इसके आपको बताता चलूं जो कटारिया वाला नाला है उसकी जो पानी में इजाफा हुआ है वो 15 से 16 फीट ज्यादा हो चुका है। दरियाए सोहा का जो नाला है उसमें 14 फीट बुलंदी हो चुकी है। ये सुबह के वक्त की इतलात हैं, लेकिन उसके बाद भी 4 घंटों से बारिश जारी है। अब तक की इतलात के मुताबिक अगर अंदाजा लगाया जाए तो पानी जो है जो सतह पे था उससे 20 फीट ऊपर जा चुका है और ये बड़ी खतरनाक और सैलाबी सूरत हाल बनती जा रही है। जो रूटर हैं वो बचाए जा रहे हैं, ऐलान किए जा रहे हैं कि एहतियात करें, घरों से बाहर न निकलें, अपनी जानों की हिफाजत करें। साइलेंट बजाए जा रहे हैं, अलार्म बजाए जा रहे हैं कि कोई ऐसी सूरत हाल ना हो जिसको वापसी कंट्रोल करना नामुमकिन हो। इस वक्त की ताजा तरीन सूरत हाल ये है कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद में तकरीबन 15 से 16 घंटे हो चुके हैं मुसलसल बारिश जारी है और बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही। अब तक के लिए इतना ही। बिलाल अब्बासी को दीजिए इजाजत। अल्लाह नेगहबान।